दोस्तों, भारत में बड़े पैमाने पर लोग सफर के लिए ट्रेनों का उपयोग करते हैं क्योंकि किसी अन्य साधनों के मुकाबले ट्रेन ज्यादा सुगम और सुरक्षित विकल्प है। और आपने देखा होगा कि ज्यादातर ट्रेनों में एसी कोच बीच में लगाए जाते हैं। लेकिन ऐसा क्यों होता है, क्या आप जानते हैं? मेनली इसके दो रीजन है। पहला तो ये कि जैसा कि रेलवे स्टेशन का जो मेन एग्जिट गेट होता है वो स्टेशन के बीच में होता है, तो एसी कोच ट्रेन के बीच में होने से एसी कोच एग्जिट गेट के बिल्कुल पास में पड़ते हैं, जिससे यात्रियों को ज्यादा लगेज के साथ परेशानी नहीं होती है। दूसरा ये कि शुरुआत में जब स्टीम इंजन और डीजल इंजन हुआ करते थे